एक दिन एक विरक्त संत जो गुफा में भजन करते थे, जैसे गिरिराज जी है, नंदगांव, बरसाना, यहाँ पर्वत है, यहाँ गुफाएं भी हैं, संत जन एकांतिक भजन, तो भिक्षा मांग के आते, पीछे से आवाज, बाबा सुन, अगर मुझे थोड़ा टुकड़ा दे दे तो मेरी प्रेत से मुक्ति हो जाए। तो देखा तो कोई नहीं दिखाई दे, ये कुत्ता दिखाई दिया, शायद ऐसे कानून, क्या बाबा सुनो ना आए, मुड़ के देखा कौन हो, तब बोले ये जो मैं कुत्ता रूप दिखाई दे रहा हूँ, मैं नंदालय का पुजारी हूँ। तो उनका प्रभु आप भगवत पार्षद है, आपकी ऐसी कैसे, तो उनका लाला के लिए अपनी आता था, बिना भोग लगाए हमने उसको प्रयोग किया, तो उसके दंड में अगर आप अपनी जूठन करके दे देंगे तो अभी मैं मुक्त हूँ। तो बोले भैया तुम्हें भगवत प्राप्ति हो रही है, दोष से मुक्त, तुरंत जूठन करके उन्होंने दे दी। बात यहाँ समझनी, शिव मंदिर ही नहीं, किसी भी मंदिर में आपके पास शिव जी के लिए जो कुछ आया है आप उनको अर्पित कर दीजिए, इसके बाद भी प्रसाद रूप से आप सेवन करते, कभी आपकी दुर्गति नहीं। लेकिन आया मानो जैसे जो भी वस्तु आई वो आप उसे अपने प्रयोग में बिना स्वामी को अर्पित किया, फिर वो